बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू द दानियाल्स किचन। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ही यूनिक सी रेसिपी, कॉर्न स्नैक की रेसिपी, जो कि बहुत ही कम टाइम में तैयार होने वाली ये डिश है। आपके पास थोड़ा सा मैदा, 3-4 आलू हों तो आप बहुत आसानी से अपने घर में रेसिपी तैयार कर सकते हैं। बहुत ही कम टाइम में बनने वाली रेसिपी है। अपने बच्चों के लंच बॉक्स के लिए रेडी करें, ख़ुद शाम की चाय के साथ बनाकर खाएं। बहुत ही बेहतरीन ये डिश तैयार होगी। एक यूनिक सी डिश है। कटलेट्स और निगेट्स वगैरह तो हर कोई बना लेता है। ये अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो को मेरी अंत तक वॉच कीजिएगा। आए चलते हैं मेकिंग की तरफ। सबसे पहले हमने लेना है 1 कप मैदा। इस तरह से उसको छान लेना है। फिर हमने दोबारा से 1 कप मैदा और लेना है, फिर उसको छान लेना है। टोटल हमने 2 कप मैदा लेना है और एक खुले से बाउल में इसको हमने छान लेना है। छानने के बाद इसमें अब मैं डालूँगी ऑयल। 2 टेबल स्पून मैं डालूँगी इसमें ऑयल। ऑयल डालने के बाद मैं हाफ़ टेबल स्पून डालूँगी नमक, हाफ़ टेबल स्पून डालूँगी जीरा और हाफ़ ही टेबल स्पून मैं डालूँगी अजवाइन। और बहुत ही आराम-आराम से मैंने इसको मिक्स कर देना है। और हल्का सा मैंने लेना है पानी, जिसको मैंने करना है नीम गरम, और उससे मैंने इसका आटा गूँथना है। थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इस तरह से आपने इसका आटा गूँथना है। एक बात मेरी याद रखिएगा, आटा जितना सॉफ्ट होगा उतनी अच्छी आपकी रोटी बनेगी। आपने बहुत ज़्यादा इसका हार्ड आटा जो है डो नहीं गूँथनी, वरना जो है हमें मेकिंग करते हुए मुश्किल होगी इसकी। इसलिए इतनी सॉफ्टनेस से आपने ये आटा गूँथना है। और देखिए कितना ज़बरदस्त हमारा आटा जो है वो गूँधा गया और तैयार हो गया। हल्की सी इस पे ऑयलिंग करके मैं 15 से 20 मिनट इसको रख दूँगी। दूसरी तरफ अब मैंने 2 आलू ले लिया और हाफ़ टी स्पून नमक डाल के इसको मैंने कर लिया बॉयल। बॉयल करने के बाद इसके मैंने उतारूँगी अब छिलके। उसके बाद मैंने चिकन लिया, 4 से 5 अदद पीसेस लिए बोनलेस, और इसमें हाफ़ टेबल स्पून डाल के चिकन को मैंने बॉयल कर लिया और श्रेडेड कर दिया। उतनी देर में मेरे आलू बॉयल हो चुके थे। इस तरह से मैंने पीसेस कर दिया और जो मेरा चिकन था उसको इस तरह से मैंने श्रेडेड कर दिया। अब मैं डालूँगी इसके अंदर 1 टीस्पून कुटी हुई मिर्च, 1 टीस्पून ही नमक, 1 टीस्पून ही सूखा धनिया पिसा हुआ, 1 टीस्पून ही पिसी हुई मिर्च और हाफ़ टी स्पून मैं डाल दूँगी इसमें काली मिर्च पिसी हुई। ये सब चीज़ें डालने के बाद अब मैं इसको अच्छे तरीके से करूँगी मिक्स। एक बात आपने याद रखनी है, इसको बहुत ज़्यादा पतला मटीरियल नहीं बनाना आपने। कुछ-कुछ आलू इसमें थोड़े-थोड़े से आपने मोटाई में छोड़ने हैं, ताकि वो जब हमारे कॉर्न में जो है हम इसकी फिलिंग डालें तो बड़ी अच्छी सी वो इसके अंदर एडजस्ट हो। वरना बहुत ज़्यादा अगर पतला मटीरियल हो जाएगा तो हमें वो मेकिंग करते हुए उसकी कॉर्न की मुश्किल होगी। इस तरह से आपने कुछ-कुछ आलू छोड़ देने हैं इसमें। उसके बाद एक प्लेट में आपने लेना है ब्रेड क्रम्ब्स, 1 अंडा। उसके बाद एक प्याली में आपने 2 चम्मच डालना है मैदा और हल्का सा पानी डाल के इसको आपने लिक्विड सा शेप में दे देना है, ज़रा हार्ड लिक्विड, ताकि जब हम वो कोन बनाएं तो हमें बनाने में आसानी हो। उसके बाद हमने इस तरह बेलन पे जो है हल्का सा मैदा डाल देना है और इस तरह से पेड़े कर लेने हैं, जितने भी आपके इस मटेरियल में रेडी हों। हमारे 4 बने थे पेड़े। इस तरह से आपने इसकी रोटी बेल लेनी है। मैदा बहुत हल्का लगाना है, वरना हमारी जो है वो रोटी जब तैयार होगी तो बिल्कुल अकड़ जाएगी। मैदा आपने इसमें बहुत हल्का लगाना है और विदाउट ऑयलिंग आपने इसको पकाना है। इस तरह से आपने फ्राइंग पैन या तवे पे डाल दें। इस तरह से एक साइड पका के हल्की सी ही आपने दूसरी साइड पकानी है और इतनी शेप में आपने रोटी बाहर निकाल लेनी है, इससे ज़्यादा नहीं पकानी। इसी तरह से आपने सारी रोटियाँ पका लेनी है और इसके 4 पीस करने हैं। सेंटर से हाफ हाफ करके इस तरह से आपने इसके 4 पीस कर लेने हैं। 4 पीस करने के बाद आपने फ्राइंग पैन में ऑयल डालना है। ऑयल आपने ज़्यादा लेना है क्योंकि ये डीप फ्राई होंगे। और उस तरफ आपने अंडा निकाल के प्याली में और उसको अच्छे से आपने करना है बीट। उसके बाद इस तरह से एक साइड आपने पकड़नी है और एक साइड पे आपने फिलिंग की साइड पे आपने लगा देनी है मैदा। मैदा लगाने के बाद आपने इस तरह से ऊपर से पकड़ के इसको कोन की शेप दे देनी है। बड़ी प्यारी सी आपने नीट सी कोन बनानी है। बहुत ही खूबसूरत सी आपने इसकी शेप देनी है इस तरह से। उसके बाद जो हमारी फिलिंग थी वो हम इसके अंदर डालते जाएंगे। फिलिंग ज़रा आपने दबा-दबा के डालनी है, ताकि ये जब हम फ्राइंग करें, फ्राइंग के टाइम पे ये बाहर ना आए मटीरियल। इस तरह से दबा-दबा के फिंगर की मदद से ऊपर तक आपने इसको भर लेना है अच्छे से और हल्का से इस तरह से डिप करना है अंडे में और ऊपर इस तरह से आपने इसमें ब्रेड क्रम्स लगा देने हैं। इसी तरह से आपने सारे फिलिंग करके कोन बना के इस तरह से आपने फिलिंग कर लेनी और ज़बरदस्त सी ये हमारी रेडी हो चुकी हैं। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कितनी अच्छी फ़ाइन इसकी लुक आई है। कोन जब ये तैयार हुई है तो ज़बरदस्त ही जो है ये रेडी हो चुकी है। उतनी देर में हमारा ऑयल भी
प्री हीट हो चुका था। उसके बाद सबसे पहले इस तरह से आपने रखनी है कॉर्न्स, ताकि अच्छे से जो है ये क्रम्स जो है हल्के हल्के ब्राउन हो जाएं और साइड इसकी पकती जाएं। बड़े ही तसल्ली से आपने इसकी फ्राइंग करनी है ताकि ये जले ना और प्रॉपरली जो है इसकी साइड्स वगैरह कवर हो जाएं। और ये देखिए मैं आपको डिश आउट करके दिखाती हूँ। माशाल्लाह से हमारी ज़बरदस्त सी कॉर्न स्नैक्स तैयार हो चुके हैं। बहुत ही कम टाइम में बनने वाली रेसिपी और बहुत ही बेहतरीन रेसिपी है ये। अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचे। और मेरी वीडियो अपने दोस्तों में भी शेयर करें और हमें अपने फीडबैक ज़रूर दिया करें, हमें कमेंट भी किया करें ताकि हम अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करें। हमें बताया करें आप कहाँ से कमेंट कर रहे हैं और आपको हमारी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं। और हमेशा की तरह मेरी वीडियो को लाइक भी करें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचे और जो मैं रेसिपी आपके साथ शेयर करी हूँ वो मुकम्मल तौर पे आप देख सकें। जज़ाकल्लाह।